बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक अगेन द न्यू वीडियो। मेरा नाम उमर मलिक है और आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को प्लिंथ बीम, डीपीसी, टाई बीम और फ्लोर बीम के मुतालिक जो है वो हम आप लोगों को आज की इस वीडियो में इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। और इन बीमों के अंदर जो है वो कितना सरिया डाला जाता है ये भी हम आप लोगों को बताएंगे। जो लोग नए मकान जो है वो बनाने जा रहे हैं, अगर आप लोग एक मजबूत घर जो है वो अगर आप लोग बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप एक अपना मजबूत घर जो है वो आप लोग बनवा सकते हैं। अगर आपने अभी तक जो है वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से नीचे दिए गए लाल बटन पर जो है वो क्लिक करें और साथ में मौजूद बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली नई लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जो बीम आप लोग देख रहे हैं, इस बीम को जो है वो प्लिंथ बीम कहा जाता है। और जो सिविल इंजीनियर स्टूडेंट्स हैं, एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन जो है वो अक्सर आता है कि प्लिंथ बीम जो है वो कहाँ पर रखा जाता है। तो इसकी जो डेफिनेशन है वो ये होगी कि प्लिंथ लेवल पर बनाए जाने वाले बीम को प्लिंथ बीम जो है वो कहा जाता है। ये बीम रखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि स्ट्रक्चर का जो लोड होता है वो इस बीम की मदद से जो है वो दीवारों और कॉलम पर आता है और फिर फाउंडेशन पर आता है। अगर आप डबल स्टोरी बनाते हैं तो फिर ये बीम जो है वो रखना बहुत ज़रूरी होता है। और इसके बाद बारी आती है डीपीसी की। डीपीसी का मतलब होता है डैम्प प्रूफ कोर्स। ये एक ऐसी लेयर होती है जो कि सेम को दीवारों पर जो है वो चढ़ने से रोकती है। डीपीसी रखना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप डीपीसी जो है वो नहीं रखेंगे तो बरसात के मौसम में नमी जो है वो फाउंडेशन से सीधा आपकी दीवारों पर चढ़ना शुरू हो जाएगी और जो आपने पेंट वगैरह करवाया होगा वो सब उतर जाएगा। अब बात करते हैं कि डीपीसी की मोटाई यानी इसकी जो थिकनेस है वो कितनी होनी चाहिए। डीपीसी की मोटाई जो है वो 2 से 3 इंच रखी जाती है। प्लिंथ बीम डालने के बाद 1.5 फीट ब्रिक वर्क करने के बाद आप इस डीपीसी को जो है वो डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो प्लिंथ बीम के ऊपर भी जो है वो आप लोग डीपीसी जो है वो डाल सकते हैं। और डीपीसी में सरिया जो है वो यूज़ नहीं होता, यानी प्लेन सीमेंट कंक्रीट का जो है वो मसाला आप लोगों ने डालना है। सिर्फ रेत, सीमेंट और बजरी, इन तीनों का मसाला जो है वो बनाकर डालना है। और इसकी जो रेशो है वो 1:4 का मसाला बनाकर इसमें डालना है। अब इसके बाद बारी आती है टाई बीम की। तो टाई बीम आप लोग वीडियो में भी देख सकते हैं कि 7 फीट की हाइट पर जो है वो रखा जाता है लिंटल लेवल पर। और फिर इसके बाद जो है वो फिर से ब्रिक वर्क की जाती है 3 से 3.5 फीट तक। और फिर इसके बाद जो है वो फ्लोर बीम डाला जाता है। फ्लोर बीम जो होता है वो रूफ स्लैब के साथ जो है वो अटैच होता है। और इसके साथ आप लोग देख सकते हैं कि प्लिंथ बीम, डीपीसी और टाई बीम जो है वो घर की अंदरूनी और बैरूनी चारों इतराफ वाली दीवारों पर जो है वो रखा जाता है। और इसके अंदर प्लिंथ बीम में जो सरियों की जो तादाद है वो 4 रखी गई है 2 मंजिला इमारत के लिए। अगर 4 मंजिला इमारत अगर आप लोग बनाना चाहते हैं तो इसमें जो है वो 8 सरिये यूज़ किए जाते हैं, 3 ऊपर और 3 नीचे और 2 सेंटर में जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं। और यहाँ पर जो स्टिरप्स का जो फासला है वो 1.5 फीट जो है वो रखा गया है। आप लोग वीडियोस के अंदर भी देख सकते हैं कि हर 1.5 फीट के फासले पर जो है वो एक स्टिरप्स है। और इस तरह जो है वो ये प्लिंथ बीम हर वॉल पर जो है वो डाला गया है। उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में जो है वो आप लोगों को प्लिंथ बीम, डीपीसी, टाई बीम और फ्लोर बीम के बारे में जो है वो जितनी भी तमाम तफसीलात हैं वो समझ में आ गई होंगी। इसके अलावा अगर आप लोगों का और कोई भी सवाल है तो आप लोग हमसे कमेंट बॉक्स के अंदर आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं। उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर किया करें और साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर किया करें और बेल आइकन को प्रेस करना भी मत भूला करें, ताकि आप लोगों तक हमारी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आप लोगों तक पहुंच सके। नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।